हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम लेकर आए हैं एप्पल का खट्टी मीठी लौंजी या फिर जैम कह लीजिए, चटनी कह लीजिए। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनता है। 2 रोटी के जगह 4 रोटी खाएंगे। अपने बच्चे को टिफ़िन बॉक्स में भी रोटी पराठे के साथ, ब्रेड के साथ भी इसे दे सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होता है। तो चलिए बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम 500 ग्राम एप्पल ले लिए हैं और अच्छे से वॉश कर लिए हैं। और क्या करेंगे, इसका हम छिलका निकाल लेंगे। तो आप इस तरीके से छिलका निकाल लेंगे। देखिए बारी बारी करके ऐसे हमें सारे छिलके निकाल लेना है। बहुत ही अच्छे मात्रा में एप्पल में विटामिन ए, विटामिन सी, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम पाया जाता है और बहुत ही अच्छे मात्रा में फोलिक एसिड पाया जाता है। और ये त्वचा के लिए, बाल के लिए बहुत ही गुणकारी होता है और बहुत ही अच्छे मात्रा में इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। तो अगर हम एप्पल से लौंजी बनाकर अपने बच्चे को देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा और घर का बना हुआ शुद्ध रहेगा। तो फ्रेंड्स, मेरे बताए गए अनुसार से एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा। देखिए इस तरीके से हम इसका बीच वाला जो भाग है वो निकाल देंगे और छोटा छोटा कट लगा देंगे। देखिए ऐसे हमें कट कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके यहाँ पे कुकिंग ऑयल डालेंगे। ये मूंगफली का तेल है और इसमें अब हम आधा चम्मच जीरा डालेंगे और आधा चम्मच जितना इसमें हम आधा छोटा चम्मच है सौंफ डालेंगे और यहाँ ग्रेट किया हुआ अदरक डालेंगे आधा चम्मच। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम जो कट करके एप्पल रखे थे उसको हम इसमें डाल देंगे और चलाएंगे और लो फ्लेम पे ही इसे हमें रखना है। देखिए मीडियम टू लो कर लेना है फ्लेम। अब इसमें हम सेंधा नमक डाल दे रहे हैं। आप काला नमक भी डाल सकते हैं। नमक डालने से एप्पल बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। अब इस तरीके से हमें चला लेना है। अब इसका हम क्या करेंगे, लीड लगा देंगे। 2-4 मिनट ऐसे पकने देंगे तो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें हम भुना हुआ जीरा का पाउडर 1 चम्मच और 1 छोटी चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। ये तीखा नहीं होता है, कलर भी बहुत मस्त आएगा। और यहाँ पर 2 पिंच जितना काली मिर्च का पाउडर है। अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे। देखिए हमारा जो एप्पल है ना बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। देखिए ऐसे कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, 2-2 मिनट पे इसे हम चलाते रहेंगे। और देखिए ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अगर आपको लगता है कि सॉफ्ट नहीं है तो मैशर से भी इसे मैश कर सकते हैं, बट यहाँ पर बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें गुड़ 250 ग्राम ऐड कर दिए हैं। 500 ग्राम एप्पल है तो 250 ग्राम गुड़ ऐड किए हैं ताकि हमारा जो ये चटनी बने ना बिल्कुल ही टेस्टी बने और मीठा से बच्चे लोग आसानी से खा लें। देखिए तो ये प्रॉपर बन चुका है और देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए।
तो आप रोटी, पराठा, नान के साथ खा सकते हैं। देखिए इसमें हम 2 पिंच जितना दालचीनी का पाउडर ऐड किए हैं ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। और अगर आप ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो इसमें 2 चम्मच नींबू का रस या विनेगर डाल दीजिए। अगर स्टोर करके रखना है तो 6 महीने के लिए, साल भर के लिए, तो विनेगर या नींबू बहुत ही अच्छा रहेगा। तो देखिए बाउल में हम इसे निकाल रहे हैं। तो आप अपने बच्चे को लंच बॉक्स, टिफ़िन बॉक्स में इसे पराठा, नान, रोटी के साथ, ब्रेड के साथ भी दे सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होता है स्वास्थ्य के लिए और आँखों के लिए भी, क्योंकि इसमें विटामिन ए पाया जाता है। बाल के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो ठंडी का मौसम है तो फ्रेंड्स एप्पल भी इस सीज़न में बहुत ही अच्छा मिलता है। तो आप इस तरीके से घर में बनाकर भी ज़्यादा मात्रा में भी स्टोर कर रख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगता है फ्रेंड्स, और वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बाय बाय।